कहानी बताऊंगा। एक जंगल था और उस जंगल में जैसे अभी जंगल बोले तो मालूम है क्या आप लोगों को, ये जो आजू बाजू का जंगल है ना, जैसे इस जंगल में क्या क्या है आप लोगों को ये मालूम है क्या? क्या क्या है जंगल में? शेर है, बहुत बढ़िया। और क्या है? हाथी है, भालू है, हरिण है, टाइगर है, बरोबर। तो ऐसे ही ये जंगल में एक कौन था? बंदर था। और वो बंदर क्या करता था मालूम है क्या? उस बंदर ने एक दिन सोचा कि मुझे क्या बनाना है, मेरा खुद का घर बनाना है। क्या बनाना है? घर। और उसने सोचा कि उस तरह वो प्रयास करने लगा कि मुझे क्या करना है, घर बनाना है। वो हर दिन कुछ ना कुछ जमा करता रहा और मुझे घर बनाना है। लेकिन उसने घर बनाते समय में उसके मन में ख्याल आया, अरे ये झाड़ को बहुत अच्छे हरे हरे पत्ते है, अभी मैं थोड़ा खा लेता हूँ। क्या करता हूँ? पत्ते खा लेता हूँ। फिर और दूसरे काम में वो उलझ गया। ऐसा करते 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 क्या हुआ कि 3-4 महीने निकल गए, उसने घर बनाया नहीं। फिर आई बारिश। क्या आई? बारिश में क्या होता है बताओ आप लोग? ठंडी। बारिश में ठंडी होती है क्या? नहीं होती है। बारिश में क्या होता है? बारिश में पानी बरसता है ना, बरसात होती है। ठंडी भी होती है लेकिन ठंडी जितनी समझो ठंडी के दिनों में होती है उतनी नहीं होती। तो क्या हुआ? ये बेटा बस तो उसने क्या किया? बैठो। तो उसने क्या किया? बरसात में घर बनाने की सोची लेकिन घर बना नहीं पाया। उसने देखा कि इधर इमली है, उसके बाद में फल है, वो फल खाने में व्यस्त रहा। तो ऐसा करते करते बारिश भी निकल गई। फिर बाद में आया, बारिश के बाद में कौन सा ऋतु आता है? नहीं, बारिश के बाद में आती है ठंडी। ठंडी के दिन आए तो उसने सोचा कि अब बनाऊंगा घर, लेकिन घर नहीं बना पाया क्योंकि वो उस वक्त और कुछ, कभी इमली खा तो कभी आम खा तो कभी कुछ खा, ऐसे रहा। फिर धीरे धीरे करते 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 बारिश भी गुजर गई। फिर आया धूपकाला। धूपकाला में क्या होता है? घाम होता है। और उस वक्त उसने ये सोचा कि मैं घर बनाऊंगा और वो घर बना नहीं पाया। अपनी जिंदगी में भी ऐसा ही होता है। हम क्या करते हैं? जो भी कुछ करना है आज करने की बजाय कल करेंगे, कल के बजाय परसों करेंगे। ऐसा करते करते समय निकल जाता है लेकिन हम घर बैठा। साधु सर जय हिंद बोलने लगा, सब मिलिट्री वाले जा रहे हैं। जय हिंद बोलो, जय हिंद।